देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ। इस वक्त की बड़ी खबर पठारी में जिला सहकारी केंद्र बैंक मर्यादित विदिशा शाखा पठारी में अचानक सायरन बज उठा। बता दें कि शाम 8:10 पर मेन बाजार में स्थित ऑपरेटिव बैंक में अचानक सायरन बज गया, जिससे मार्केट में भगदड़ मच गई और व्यापारी इकट्ठा होकर बैंक के बाहर खड़े हो गए। वहीं पुलिस को सूचना दी। तुरंत पुलिस ने बैंक के पास आकर देखा तो बैंक में लगे ताले थे। समय जगत जिला विदिशा तहसील पठारी से नेत्रम साहू की रिपोर्ट। देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रहिए खबर समय जगत के साथ।